एक गांव में एक मुर्गी और कुत्ता रहते थे। दोनों की गहरी दोस्ती थी। मुर्गी हर सुबह जोर से बांग देती और कुत्ता मुर्गी की रखवाली करता। एक दिन लोमड़ी मुर्गी को पकड़ने आई। मुर्गी डर गई, पर कुत्ते ने बहादुरी से लोमड़ी को भगा दिया। मुर्गी बोली, तुमने मेरी जान बचाई। कुत्ता मुस्कुराकर बोला,